हे गाइस, तो आज हम आपके लिए मीशो से किचन फाइन लेकर आए हैं। बहुत ही अमेजिंग है ये सॉल्ट कंटेनर, जिसका प्राइस है 510 रुपीज। वुडन में है और काफी सारा आपको इसके साथ स्टोरेज मिल जाएगा। और इसका ढक्कन देखते हैं, तो इसके ढक्कन पे आपको मिलने वाला है मैग्नेट, जो कि लगाने में उसको बहुत मजा आ रहा था। इसके साथ आपको एक छोटा सा स्पून भी मिल रहा है। तो इस प्रोडक्ट को आपको जरूर ट्राई करना चाहिए। ये कोई प्लास्टिक मटेरियल नहीं है, कोई ग्लास मटेरियल नहीं है, ड्यूरेबिलिटी है। तो आप इसका लिंक कम्युनिटी पोस्ट पर ले सकते हैं।